हेलो एवरीवन, एंटीमोनियम और टार्टरिकम 30 पोटेंसी से आपको देने हैं। बच्चों के केस में जब बच्चों को सीने में कफ जम जाता है, घड़ घड़ की आवाज़ आती है, रेटलिंग साउंड आता है, कफ नहीं निकल पाता है, उसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। ये बहुत अच्छे रिजल्ट्स देते हैं। एंटीमोनियम टार्टरिकम को 30 पोटेंसी में आप बच्चों के केस में दे सकते हैं। आप अपने डॉक्टर के सुपरविजन में एक जो है 1 टेबल स्पून जो होते हैं उसमें 2 बूंद डालना है। सुबह दोपहर शाम को देना है। आप जो है इसके बच्चों का एज जो है उसके हिसाब से डोजेस दिए जाते हैं। आपके डॉक्टर बताएंगे कौन सा कितने डोजेस देने हैं। एंटीमोनियम टार्टरिकम बच्चों के केस में जब सर्दी जुकाम जकड़न वाली कंप्लेन हो जाती है, सीने में कफ जम जाता है, रेटलिंग साउंड आता है, घड़ घड़ की आवाज़ आती है, कफ नहीं निकल पाता है, बच्चा बहुत परेशान हो जाता है, तो इससे बेस्ट मेडिसिन जो है ये स्पेसिफिकली बहुत अच्छा काम करती है बच्चों के केस में। तो आप अपने डॉक्टर के सुपरविजन में